ये कौन रहा डीजीसीए हूँ ऑथराइज्ड एजेंसी जोटा फ्लाइट मान कि रूल्स कि किसी जदि वायलेशन से माने तार अनुसंधान करती एवं एटा ही उचित एटा ही हवा कथा जो किसी अभियोग आसी डीजीसीए ही ऑथराइज्ड एजेंसी टेक्निकल नॉलेज अच्छी रिसोर्सेज अच्छी चेक करने जहाँ से मैंने मागी डॉक्यूमेंटेशन मो तरफ मुझे आपण मैंने देखिथे जे जो पुलिस रु समन्स आसीथिला ताकू भी मु उत्तर रे पूरा डिटेल्स दे देछि आपण मन रखंतु ए जो अभियोगटी आसीछि मोर हेलिकॉप्टर विषय 4 थर अभियोगटी बदलिला। प्रथम अभियोग थिला जे एटा सी प्लेन, द्वितीय अभियोग थिला जे एटा लैंडिंग करथिला चिलिका रे, तृतीय अभियोग थिला जे एटा सी प्लेन नो एटा हेलिकॉप्टर, चतुर्थ अभियोग थिला जे एटा लैंडिंग करनथिला लो फ्लाइंग करथिला, पंचम अभियोग जे चिलिका होची नो फ्लाइंग जोन। एगुड़ा सबू भित्तिहीन सबू मिथ्या एवं मोर फ्लाइट जो एयर ट्रैफिक रेगुलेशंस ऑथराइजेशन रे हितला तांको निजर रेकॉर्ड्स अच्छी से माने से रेकॉर्ड्स को अनुसंधान करेंगे। मु जो डॉक्यूमेंट्स तांको देइछि आज ताकू से माने अनुसंधान करेंगे आ मु आशा करूछि से माने न्याय सर आपण कहले पांचटा एलिगेशन आस्थिला किंतु को एलिगेशन पांचटा एलिगेशन नो गोटे एलिगेशन पांच थर बदला हेछि आपण देखन। सर आज जो पछाटी आपण कोन डॉक्यूमेंट सबमिट कर मु आपण देखिबे मु सेटा ट्विटर रे दे देछि टिके चेक करंतु जोटा मु पुलिस को देइथिली समन ता धरे देइछि डॉक्यूमेंट रे दिया हेछि मोर फ्लाइट प्लान रो फुल डिटेल्स डॉक्यूमेंट रे मोर दिया हेछि जे प्रति जगह रे मु रेडियो कंट्रोल रे टच रे थिली एयर ट्रैफिक कंट्रोल सहित डॉक्यूमेंट रे फोटोग्राफिक एविडेंस दिया हेछि मु कोठी को समय रे थिली कोठी लैंडिंग करथिली आ ए भलिया सब डिटेल्स दिया जे डीजीसी कौन सो पछाटी ना से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने चाहिए मोठू जानापी चाहिए जे ये जो डॉक्यूमेंट्स मुझे जोड़ा देती एटा मुझे कि आउ किए तेणुक से निजर अनुसंधान करी निजर डॉक्यूमेंट्स एनालाइज करी डिसीजन फर्दर केबे सर पुणी आउ किछि इन्वेस्टिगेशन बा किछि पचारे उतरा पई आपण फर्दर आउ कहिसंदी कि जीवा नहीं सी जहाँ डॉक्यूमेंट्स मागिथिले मु सब दे देइछि से माने ताकू एग्जामिन करिवे तांको निजर रेकॉर्ड्स अछि आपण जानिथवा दरकार तांकर अच्छी एयर ट्रैफिक कंट्रोल रो रेडियो रेकॉर्ड्स आउ फ्लाइट रेकॉर्ड्स आउ कोठी लैंडिंग बेले तांको इन्फॉर्मेशन दिया आइछि कोठी ओवरफ्लाइट बेले तांको इन्फॉर्मेशन दिया आइछि प्लस तांकर निजर जहाँ टेक्निकल रेकॉर्ड गुड़ाक अच्छी से माने ताकू निजे वेरीफाई करिवे मते आउ अपियर करिया पई कहि नांती तांकर इन्वेस्टिगेशन से माने कंप्लीट करिकि जहाँ निष्पत्ति नेबे मु आशा करूछि से माने न्याय देबे। मु एटा पुणी थर मन पकई देबा पई चाहूछि जे आपण माने जानिछंती अन्य हेलिकॉप्टर भी चिलिका रे उड़ीछि जोटा कि नो फ्लाइंग जोन नुह ता विषय भी अभियोग होइछि ता विषय भी एफआईआर फाइल होइछि किंतु किछि एक्शन निया जाउनी। आपण एटा भी मन रखंतु अभियोग होइछि गोटे हेलिकॉप्टर विरुद्ध रे किंतु ताला पड़िछि हैंगर रे जोटी तीनोटी हेलिकॉप्टर आपण एमति केबे सुनिछंती गोटे गाड़ी जदी एक्सीडेंट रे कोठी थिला ताकू सीज करिया अलगा कथा किंतु से गैराज रे 4टा गाड़ी की 5टा गाड़ी समस्त को सीज कर दबाटा एटा एटा आपण अनुमान करि परथुवे को कारण एटा करा होछि। मु जेहेतु ओडिसा रे विभिन्न जगह रे बुलिकी जनता सहित मिसुली मु भावुची से एटा करा जाइछि मते अटकेबा पई। देखिए गोटे कथा आपन जो नोटिस मिल नोटिस में देखिछ आपन कहै जे आपन जो जो आपन जो फ्लाइंग जति करबा कथा तार लो स्टेज को आपन आस्ते आपन मिछ कहउचंती आपन से नोटिस ता आउथरे देखंतु भलो भाबरे नोटिस रे सेमति किछि लेखा हैनी नोटिस रे लेखा हैछि जे एई अभियोग टी आसीछि एवं से अभियोग को से माने एनालाइज करछन। थैंक यू।